ये है हमारे सरफराज अहमद, कप्तान पाकिस्तान क्रिकेट टीम, जमाई मास्टर। ये जमाइयों के शहंशाह हैं। विकेटों के पीछे कैच नहीं पकड़ते, मुंह खोलकर जमाइयां लेते हैं और ये हाथ भी हिलाएं तो जमाई नहीं भूलते। इनकी देखा देखी ये है हमारा ऑफिस और यहाँ भी हर शख्स सरफराज अहमद के साथ इजहार यकजहती कर रहा है। हाँ, उनकी तारीफ नहीं बल्कि जमाई का अंदाज इतना पसंद आया कि पूरा ऑफिस ही जमाइयां लेने लग गया। ये देखें, वाह वाह क्या जमाई ली। ये इनसे काम का पूछा, ये चाय लेकर आ रहे हैं लेकिन सरफराज को नहीं भूले। ये खबरें बना रहे हैं लेकिन जमाई को नहीं भूले। ये कैमरामैन भी नहीं भूल रहे भाई, जमाई है भाई जमाई। सरफराज मैच हार गए लेकिन कौम को जमाइयां का तोहफा जरूर देगा। शुक्रिया सरफराज। अरे रेलू कट्टे।